मंगे तो इसी चीज मंगे मंगने की गाड़ी करते हेलो क्यों मंग रहा है मंगे तो हवाई जहाज के देखो क्यों भाई मंगे ही नहीं यार यार ना तो लाभ तो कर मुझे हवाई जहाज सारा काम ही कपड़े जसवाड़ा को धड़ी दे क्यों भाई साहब ठीक ना मानी है उन्हें बताओ अपना है खेत का बराबर में करियो ना थोड़ा उसको ऐसे तो है मैं बता और गए तो आग में वो भी हमारा मानी का थोड़ा वो करो ऐसे तो हिसाब से ही सब अच्छा लगा रहा है